असल वरम्ह वरक आपका इन दोनों में क्या फर्क है आजकल की दुनिया में चीजें बहुत ज्यादा यानी बहुत जल्दी से तब्दील होती जा रही है और इंसानी सोच और अकल जो है वो कमजोर होता जा रहा है जो जिंदगी में जो तो जो बात करते थे जो सीखना सिखाना करता था अब वो कमज़ोर पड़ रहे हैं ऐसा ऐसा तो मशीनें भी रोबोट पे चल रही है और जो हमारा रोजमर्रा जिंदगी है जैसा कि हम अब देख रहे हैं इन वीडियोस में बहुत सारी बड़ी हुई है उसमें हम देखते हैं तो रोबोट से बहुत सारा काम जाता है बहुत जगहों पर वो इस्तेमाल भी हो रहा है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि इंसान का जो अहमियत है वो कम हो गया कभी भी वो कम नहीं होगा तो बहुत सारे लोगों ने सोचना और सीखना सिखाना पढ़ना ये सब चीजें बंद कर दी वो इसके बारे में ना सोचता है और ना कुछ करता है बस उसके पास एआ आ गया तो वो जो बोलता है वो करके दे देता है जो लिखता है वो उसको करके दे देता है तो ऐसा नहीं है हमारे पास एडवांस और सबसे बेहतर जो रास्ता है वो अल्लाह का किताब है الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم हर मसले पे हमें नमाज देता है तो ये तो अलग हो गया अब इंसान और एआई का जो लड़ाई है ये जो झगड़ा है वो जो चल रहा है उसमें हमें क्या करना चाहिए देखिए इसके फायदे तो बहुत ज्यादा है लेकिन इसके साथ साथ नुकसान भी है फायदे इसके ये है कि हमने इसको कोई चीज़ दे दिया कोई कमांड दे दिया तो ये हमें उसके बारे में बताता है लेकर के देता है भी दे दे। लेकिन उस नुकसान इसका ये है कि हमने सोचना समझना सीखना ये सब चीजें खत्म कर दी अब यह कुछ इसने बना लिया वो तो बादशाह बन गया उसने तो हमारे लिए सहूलत पैदा कर दिया लेकिन हमारा नुकसान किधर हो गया नुकसान यहाँ पे हो गया कि हमने जो अपने जिंदगी से तजुर्बा लेने ले थे जो सीखना सी, सीखना सिखाने का जो अमल था वो हमने छोड़ दिया अब हम उस एक सोच पे जिसने कि आई को इजाद किया अब हम सारे उस एक सोच के पीछे चल पड़े कि उसने जो किया जैसा किया बस वो सही हमने नए तजुबा नया सीखना सिखाना वो हमने छोड़ दिया अगर हम इस तरीके से चलेंगे हम सोचेंगे भी नहीं समझेंगे भी नहीं और अपने यार उसने तो ये थी कर लिया, अब हमें क्या करना है अगर तो हम मुस्बत तरीके से सोचें तो जरूरी है इनशाला हम उससे बेहतर सोच सकेंगे और बेहतर को जो कि इंसानियत के लिए आसानियाँ पैदा करते हैं ना किसी भी सोच का मतलब और मकसद यही होता है कि मैंने इस चीज को कैसे करना है, इस चीज से लोगों ने कैसे फायदा उठाना है तो सबसे तो बड़ा मकसद तो सबसे पहले इंसान के लिए होता है अब यह है कि हमें ए आई को वक्त जरूरत और अपने सोच अपने फिकर के हिसाब से नीचे रख के चलाना पड़ेगा अगर हम इसको अपने सर पे, सर पे चढ़ाएंगे तो नुकसान करेंगे इसलिए जरूरी है कि हम अपना सोच अपना फिक्र और अपना जो अकल है जो अल्लाह ने हम सबको दी है उसको इस्तेमाल किया शुक्रिया चैनल पर नए हैं लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगली वीडियो में। असल रहमतुल्लाह